So, what does a dream look like? This is a dream. You can't believe that I am in जोधपुर, और जोधपुर की एक घर के छत के ऊपर इस तरीके का प्लान्स दिखना, मैं तो अपने आप को बिलीव नहीं कर पाई थी। ये है रविंद्र काबरा जी का घर, जो उन्होंने 11,000 प्लान्स के साथ में बनाया हुआ है। सो दिस इज़ अमेजिंग। This is a heaven.